Assalamualaikum guys, how are you? I hope you are living well. So today आज मैं अपने एक कलेक्शन आपके साथ शेयर करने लगा हूँ जो कि कार्स की कलेक्शन है। जैसा कि आप सबको पता होगा कि मेरे हॉट व्हील्स एक कंपनी है जो कि छोटी छोटी कार्स बनाती है। तो उसी कंपनी की कुछ कार्स मेरे पास भी पड़ी हैं, तो मेरा दिल चाहा क्यों ना मैं आपके साथ भी शेयर करूँ। तो आइए मैं आपको सारी वो कलेक्शन दिखाऊँगा भी और ख़ुद देखते भी हैं। आइए अभी बात करते हैं अपनी कार्स की कलेक्शन की। सबसे पहले आप देख सकते हैं इन सारों को मैंने रखा है एक साइड पे और इन दो को एक साइड पे। उसकी वजह ये है कि ये तो मुझे इतनी अच्छी नहीं लगती, क्योंकि ये वाली जो है इसका आप देख सकते हैं बाकी बॉडी के लिहाज से इसका बोनट बहुत ज़्यादा बड़ा है और इसकी तो मुझे शेप ही नहीं पसंद। ठीक है, बहुत ही अजीब सी इसकी शेप है, समझ नहीं आती। ये बैटरी हुई गाड़ी है, हैचबैक है, स्पोर्ट्स कार है, क्या है ये आप देख सकते हैं। अगर आपको समझ आए तो मुझे कमेंट में बताइएगा। अभी इन सारों को मैं आपको वन बाय वन कर रिव्यू देती हूँ। सबसे पहले हमारी ये गाड़ी आ जाती है। एक बात याद रखिएगा, इन सारों में से मुझे किसी का भी नाम नहीं पता, ठीक है। अभी इसका ये वो वाली गाड़ी है जिसको मैंने अभी तक बिल्कुल भी नहीं चलाया, ठीक है। पूरी ब्लैक है, ऑल ब्लैक। इसकी लाइट्स और रिम इन्होंने ये सिल्वर कलर का दिया, ठीक है। अब बात करते हैं ये वाली। ये ऑलमोस्ट ब्लैक है, बस इसका रूफ और दरवाजे वाइट दिए हैं। बाकी इसकी तो लाइट्स ब्लैक है, सेम इसके सिल्वर है। बाकी आप देख सकते हैं ये जब मैंने फर्स्ट टाइम खरीदी थी ना, तो इनको मैंने जब देखा तो ये शुरू में पुलिस की गाड़ी लगती थी, लेकिन अब मुझे नहीं भी लगती। अगर आपको समझ आती है कौन सी गाड़ी है तो फिर मुझे बताइए। इसको तो करते हैं साइड पे। अब बारी आती है इसकी। ये तो आप सबको पता होगा लेवर की नहीं है, ठीक है। और ये मैंने बहुत ज़्यादा चलाई है, ठीक है। इसको मैंने यूज़ भी बहुत किया, इसकी आपको हालत से पता चल रहा होगा, ठीक है। पर चलने में सारी बहुत मज़े। अब बात करते हैं इसकी। ये आप सबको जैसे पता होगा आजकल कोरोना यारिस आई भी है ना, उस तरह की ये गाड़ी है। ना बैठी हुई है, ना हैचबैक है, ना उठी हुई है, ना प्राडो की शेप है। बड़ी मुनासिब सी गाड़ी है, कोरोना यारिस की शेप है, ठीक है। इसका तो कोई पूछे नहीं, ऐसी इतनी फेवरेट मेरी ये वाली गाड़ी है ना, तो आपको बता ही नहीं सकता। ये इसके शीशे काले हैं, बाकी पूरी ये बड़े मजे का बहुत ही प्यारी लगती है मुझे। इतनी मुझे सारी गाड़ी में कोई प्यारी नहीं लगती जितनी ये प्यारी ये है, ठीक है। और ये बैठी हुई भी है, बड़े मज़े की स्पोर्ट्स शेप भी है, ना इतनी लंबी है ना इतनी छोटी है, बहुत मज़े की है ये। अब बात करते हैं इसकी। ये एवरेज है, ये मुझे इतनी पसंद नहीं है, ठीक है। इसका इधर शीशा हुआ करता था, ऐसे ऊपर आता था, ये भी ठीक है लेकिन इतनी खास नहीं है। अब बात करते हैं इसकी। ये बहुत ही गाड़ी है, सारी चॉकलेट। आपको कैमरे में रेड लग रहा होगा, लेकिन ये बड़े मज़े का चॉकलेटी कलर है और शीशे इसके काले हैं। बाकी ये चलने में बड़े मज़े की गाड़ी है, इसको भी करते हैं साइड पे। अब बात है ये मुझे काजाज़म वाली गाड़ी लगती है, ठीक है। शायद वही हो, शायद ना भी हो। और ये सबसे छोटी गाड़ी है, ठीक है। ये आप देख सकते हैं मेरे हाथ में कितनी सारी गाड़ियाँ मेटल की हैं, ठीक है। और बाकी ये भी अच्छी है, इसको मैंने चलाया हुआ भी है, ठीक है। इसको भी मैंने चलाया हुआ है। अब ये भी उसी तरह पड़ी है, इसको मैंने बिल्कुल नहीं चलाया। ये भी मुझे बहुत पसंद है, इसका कलर सिल्वर है, शीशे इसके ट्रांसपेरेंट है, ये इधर शीशा नहीं है, ये दरवाज़ा नहीं खुलता, बस मैंने शीशा नहीं किया। बाकी बहुत ही प्यारी गाड़ी है ये। इन सारों की सिल्वर ही है, ठीक है। इसको भी अपने साइड पे। अब बारी आती है इस वाले की। ये अगर आप मुझे शुरू में लगता था ये दोनों एक है, मगर जब मैंने इन दोनों पे गौर किया तो ये नहीं है एक जैसे, ठीक है। और इस वाले को मैंने बिल्कुल भी नहीं चलाया।
चला है कि ये इसका फ्रंट देख सकते हैं आप, इसका ये भी देख सकते हैं, इधर से बैक ये भी हल्का खराब हो रहा है। बाकी ये भी अच्छी गाड़ी है, ठीक है। अब हमारी बारी आती है इस वाली की। ये भी बहुत मज़े की गाड़ी है, इसको मैंने चलाया वाली है, मगर जिसको मैंने चलाया वो उसका पेंट भी इतना ख़राब हुई है। मगर ये वाइट गाड़ी है, इसको मैंने इतना चलाया इसको कुछ भी नहीं है, ठीक है। बड़ा मज़े की ये भी मुनासिब है और इसका वेट बाकी गाड़ियों से ज़्यादा है, ठीक है। अब इस वाले इसको भी मैंने यूज़ नहीं किया, पर मुझे एक बात नहीं समझ आ रही, इसको मैंने यूज़ नहीं किया फिर भी ये ख़राब कैसे हो रही है, ठीक है। बाकी ये भी अच्छी है चलने में। अब हमारे दो ट्रक आ जाते हैं, ठीक है। ये आप इनको जोड़ी कह सकते हैं, एक कलर है, बस ये काम डिफरेंट करते हैं, सही है। ये पहले इस वाले को ले आते हैं, ये खुलता है, सही है। इसमें और कोई खासियत नहीं है, ये खुलता भी है और ये खुलता भी है, ये खुलता भी है, ये खुलता भी है, सही है। ये दो ट्रक हो गए, ये भी चलने में इस तरह से बाकी हैं। अब ये वाले ले आते हैं, ये भी अच्छी है मगर उतनी अच्छी नहीं है जिस तरह मुझे बाकी पसंद आई है, लेकिन इतनी नहीं है। बाकी चलने में ये भी ठीक है। अब ले आते हैं ये, इसके टायर बाकी गाड़ियों से थोड़े अंदर है, और ये जिस तरह वो नहीं होती जीप एक, उसका मुझे नाम नहीं याद आ रहा, मगर ये 4x4 वाली गाड़ी है, ठीक है। मतलब पहाड़ों पर चलने वाली इस तरह की गाड़ी है, बड़ी वाली भी होती है, बस ये है। बाकी ये भी अच्छी है चलने में, लेकिन ये बहुत मजबूत गाड़ी है और इसका वेट भी ज़्यादा है।